सामने खड़ी है अपनी KTM Duke 390 Gen 3 2024 मॉडल। एंड मैं आज आप लोगों को इसका इंजन साउंड दिखाने वाला हूँ। मतलब कि जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो इंजन कैसे वाइब्रेट करता है, क्या करता है। एंड जो आवाज़ आती है ना वो बहुत अच्छी आती है, लिटरली एकदम मशीन गन की तरह। तो इन 3, 2, 1 हेवी गो। तो मैं 2 सेकंड के लिए अपना मुंह बंद कर दूंगा, अब ढंग से आवाज़ सुनना इंजन की।